बर्पिंग, फ्लैचुलेंस, स्टमक क्रैम्प्स, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन, ये जो गैसेस बनना, ब्लोटेड स्टमक होना, ये जो पेट के प्रॉब्लम्स है काफ़ी ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम्स है। आप वेल अमृत शक्ति यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, इमीडिएटली आपको रिलीफ पहुंचाएगा और कोई टैबलेट लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप इसे कंज्यूम करेंगे तो इमीडिएटली आपको रिलीफ हो जाएगा। ओके, सो प्लीज़ ये प्रोडक्ट ऑर्डर कीजिए और आपकी डे टू डे लाइफ में इसे यूज़ कीजिए। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं क्योंकि ये नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है।